मेरा नाम सखावत अली है। मैं डिप्टी डायरेक्टर इस्लामाबाद वाइल्ड लाइफ मैनेजमेंट बोर्ड के साथ काम कर रहा हूँ। मेन बात ये है कि आप मुझे बताएं कि रजिस्ट्रेशन फ़ी कितनी है बर्ड की, किस बर्ड की कितनी फ़ी है और एक बंदा कितने बर्ड रख सकता है। रोज रिंग और अलेक्जेंड्रीन स्लेटी हेडेड और प्लम हेडेड की रजिस्ट्रेशन जो कर रहे हैं ये भी प्रोटेक्टेड स्पीशीज़ हैं। लेकिन उसके बाद कोई भी परिंदा विदाउट रिंग या अगर आप समझें कि इलीगल आएगा तो वो इजीली आइडेंटिफाई हो जाएगा। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम बैक टू अनदर व्लॉग। मेरा नाम है सादुल्ला फारूक और आप देख रहे हैं गोल्डन बर्ड्स व्लॉग्स यूट्यूब चैनल। तो व्यूअर्स, आज मैं मोस्ट डिमांडिंग वीडियो लेकर आया हूँ आप लोगों के लिए। इस वीडियो के अंदर इंशाल्लाह अभी चलते हैं वाइल्ड लाइफ ऑफिसर्स के पास और उनसे आप लोगों को पता करके बताते हैं कि पैरट्स की रजिस्ट्रेशन का क्या सीन है, कैसे करवानी है, कितने पैसे लगेंगे। और आप लोग जब यहाँ पर आएंगे तो आपके बर्ड्स जो पहले से घर पे मौजूद हैं उन पर कोई रेड शेड तो नहीं पड़ेगी, ऐसा कोई सीन तो नहीं है। इंशाल्लाह सारे आप लोग के जितने जितने सवाल हैं उनके बारे में सर से भी पूछते हैं, आप लोग को सारा कुछ बताते हैं। और ये वीडियो की रिक्वेस्ट इस वीडियो की बहुत ज़्यादा थी मेरे पास, तो आज मैं बना रहा हूँ ये वीडियो। मैंने खुद भी अपने बर्ड्स की रजिस्ट्रेशन यहाँ से करवाई है, तो मेरा खुद का भी एक्सपीरियंस है यहाँ पे। अभी चलते हैं, आप लोग ऑफिसर्स के पास लेके जाते हैं, उनसे कुछ क्वेश्चन वगैरह करते हैं। उम्मीद करता हूँ व्लॉग पसंद आएगा, लाइक ज़रूर कर दें। तो चलें वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अस्सलाम वालेकुम जनाब, वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? ठीक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। सबसे पहले तो आप मेरे व्यूअर्स को अपने बारे में थोड़ा सा बता दें, खुद को इंट्रोड्यूस करवा दें, फिर आपसे इंशाल्लाह जो लोगों के सवाल हैं वो आपके आगे रखेंगे और आप फिर इंशाल्लाह उनके जवाब दे दीजिएगा। सबसे पहले आप अपने आप को जी, इंट्रोड्यूस करवा दीजिए। मेरा नाम सखावत अली है। मैं डिप्टी डायरेक्टर इस्लामाबाद वाइल्ड लाइफ मैनेजमेंट बोर्ड के साथ काम कर रहा हूँ और पिछले 4-5 सालों से इस अदारे के साथ मुंसलिक हैं और वाइल्ड लाइफ कंजर्वेशन के ऊपर काम कर रहे हैं। और करंटली हम पैराकीट की कंजर्वेशन के लिए जो इस्लामाबाद में एक प्रोजेक्ट है उस पे हम काम कर रहे हैं, सेविंग द पैराकीट इन वाइल्ड। और यही है, और तो कुछ नहीं। ठीक हो गया। आप मुझे थोड़ा सा ये बताइएगा कि जितने भी बर्ड्स की रजिस्ट्रेशन होती है वो कौन कौन से इंक्लूड हैं जिनकी रजिस्ट्रेशन करवानी है लोगों ने। हाँ, रजिस्ट्रेशन के हवाले से अगर देखा जाए, जो लॉ है, कोई भी इंडिजिनस स्पीशीज़ आपने अगर रखनी है तो वो ऑर्डिनेंस या एक्ट के अंदर जो शेड्यूल होते हैं कि कौन कौन सी शेड्यूल 1 में आती है, शेड्यूल 2 में, शेड्यूल 3 में। तो इन जो प्रोटेक्टेड स्पीशीज़ हैं वो अगर आपने रखनी है तो उसका पोजेसन सर्टिफिकेट आपको लेना पड़ता है। और हत्ता कि अभी हम रोज़ रिंग और अलेक्जेंड्रीन स्लेटी हेडेड और प्लम हेडेड की रजिस्ट्रेशन जो कर रहे हैं ये भी प्रोटेक्टेड स्पीशीज़ हैं। लेकिन प्रॉब्लम ये आ रहा था कि बहुत से जो ब्रीडर्स हैं घरों में लोग रख के उनके बच्चे निकाल रहे हैं। तो उन्होंने ये क्वेश्चन हमसे अराइज़ किया। उनकी एक एसोसिएशन बनी जो सिटिकुलर ब्रीडिंग एसोसिएशन ऑफ पाकिस्तान है, और उसके साथ मिल के, साथ में हिमालयन वाइल्ड लाइफ फाउंडेशन ने मिल के एक प्रोजेक्ट बनाया कि किस तरीके से हम जो पैराकीट्स हैं वाइल्ड के अंदर उनको रोका जाए। तो उस हवाले से इस अमर की ज़रूरत पेश आई कि हमने जो वाइल्ड से तोतों को रोकना है तो किस तरीके से हम रोकेंगे, क्योंकि जिन लोगों ने घरों में रखे हुए हैं उनको पहले हम रजिस्टर्ड करेंगे। उनकी नंबरिंग जब हो जाएगी उसके बाद कोई भी परिंदा विदाउट रिंग या अगर आप समझें कि इलीगल आएगा तो वो इजीली आइडेंटिफाई हो जाएगा। और यही लोग जो ख़ास तौर पे सिटीजन्स हैं, जो ब्रीडर्स हैं, जो पैराकीट लवर्स हैं, बर्ड लवर हैं, वही बताएंगे कि हम किस तरीके से पैराकीट्स जो हैं वो इलीगल कोई अगर दे रहा है तो वो फिर रेलिवेंट अथॉरिटीज़ को बताते हैं, फिर उनके खिलाफ एक्शन होगा और उन पे जुर्माने भी होंगे और उनके जो बर्ड्स हैं वो कॉन्फिस्केट भी किए जा सकते हैं। ठीक है, तो मुझे थोड़ा सा ये बताइएगा रजिस्ट्रेशन के हवाले से कि रजिस्ट्रेशन जो ब्रीडर पेयर्स हैं, रॉ हो जाए या रॉ के पहले बात करते हैं रॉ के ऊपर। सबसे पहले तो बहुत से लोग चाहते हैं कि वो चिक्स परचेज करें रॉ के, उनको टेम करें घर में, अपनी खुशी के लिए उसको रखें, ख्वाहिश से उसको वो रखना चाहते हैं। तो उसका क्या तरीक़ेकार होगा, क्या वो परचेजिंग कर सकते हैं चिक्स वगैरह की? हाँ, बिल्कुल। इसमें क्वेश्चन ये आता है कि हर बच्चे का हर माँ-बाप को वो पिंच कर रहे होते हैं, जी हमने भी मियाँ मिट्ठू रखना है, घर में तोता रखना है। ऐसा ही है। तो उस हवाले से जिसने भी तोता परचेज़ करना है तो बेहतर यही है कि आप चोरी-शुदा तोते जिसे कहते हैं, जो वाइल्ड से पोच हुए हैं, उनको अगर आप खरीदेंगे तो आप अपने घर में चोरी वाला सामान रख रहे हैं। तो बेहतर यही है जो रजिस्टर्ड ब्रीडर हैं, जो बच्चों को रिंग किए हुए हैं, क्योंकि वो जो रिंग बच्चों को करते हैं वो 14 दिन तक आप रिंग कर सकते हैं। उसके बाद अगर वो रिंग उसकी टाँग में आ गया
तो वो दोबारा जिसे कहते हैं वो रिंग निकलता नहीं है, वो क्लोज रिंग होता है। वो आप इजीली आइडेंटिफाई भी कर सकते हैं, और आप जब अपने घर में वो तोता रखेंगे और आप भी ये बता सकेंगे कि हाँ, मैंने रजिस्टर्ड ब्रीडर से तोता लिया है। अगर आप कोई विदाउट रिंग तोता खरीदते हैं तो इसकी एजम्पशन यही है कि आप जो जंगल से पकड़े हुए या वाइल्ड से कैप्चर कॉट हैं, जो पोच किए हुए हैं, उनको आप खरीद रहे हैं और आप अपने घर में चोरी वाला माल जिसे कहते हैं वो रख रहे हैं, तो जो सरासर इलीगल है। सही। तो परचेजिंग करके अगर उसकी रजिस्ट्रेशन करवा लें? बेसिकली जो रिंग बर्ड आपको मिलेंगे वो ऑलरेडी रजिस्टर्ड होंगे, आपके नाम का सर्टिफिकेट वो इश्यू करेंगे, जो मैं भी यही ब्रीडर पूछना आपको चाह रहा देगा। हूँ, जैसे मार्केट में है, मार्केट्स में बहुत कम ऐसा होता है कि हमें रजिस्टर्ड बर्ड मिलते हैं। कोई बड़ा ब्रीडर होगा वो हमें रजिस्टर्ड बर्ड दे देगा, लेकिन जो लोकल परचेजिंग लोग करते हैं मार्केट से, शॉप से, वहाँ रजिस्टर्ड बर्ड नहीं नहीं होते। नहीं नहीं, नहीं अभी रिसेंटली बहुत से जो लोकल मार्केट में भी बर्ड्स अवेलेबल हैं, विद रिंग्स हैं और विद कार्ड मौजूद हैं। अगर अच्छा। आप जाके, अब बेसिकली प्रॉब्लम ये आता है कि जो बच्चा आपने फीस पे करके ख़रीदना है उसकी कॉस्ट में, और जो वाइल्ड से स्मगल हुआ हुआ आ रहा है या पोच हुआ है, वो आपको थोड़ा सस्ता पड़ता है। तो हर ऐसा ही बंदा है। ये समझता है कि मैं, ज़ाहिर बात है, अगर आप किसी से चोरी का सामान खरीदते हैं तो वो आपको सस्ते में मिल जाता है। रजिस्टर्ड ब्रीडर से खरीदेंगे, वो नो डाउट उसकी फ़ीस भी है, उसमें रिंग की कॉस्ट भी है, ये सारी चीज़ें हैं। वो बाकायदा आपको सर्टिफिकेट प्रोवाइड करेगा, तो आपके पास बर्ड का सर्टिफिकेट आ जाएगा और एक सोर्स आ जाएगा कि आपने फ़लाँ जगह से खरीदा है। अगर विदाउट रिंग होगा तो वो तो सोर्स उसका होगा भी नहीं। ठीक हो गया। अब थोड़ा मेन बात पे आ जाते हैं, जिसका मैंने खुद भी बहुत सर्चिंग की इसके ऊपर। मुझे ना यूट्यूब पे ये चीज़ मिली, ना गूगल पर मिली, कहीं ये चीज़ नहीं मिली। तो मैं चाहता हूँ मेरे व्यूअर्स को ये बात पता चल जाए। मेन बात ये है कि आप मुझे बताएं कि रजिस्ट्रेशन फ़ी कितनी है बर्ड की, किस बर्ड की कितनी फ़ी है, और एक बंदा कितने बर्ड रख सकता है? अगर कोई बड़ा ब्रीडर है, वो रॉ के ऊपर या रोज़ रिंग के ऊपर काम करना चाहता है, तो वो एटलीस्ट एक घर में, एक सेटअप में कितने ज़्यादा बर्ड्स रख सकता है, और फ़ीस का क्या सीन होगा? इसमें बेसिकली ये है कि हम ये समझें कि आप अनलिमिटेड बर्ड्स रख सकते हैं, बिल्कुल ऐसा नहीं है। लेकिन उसमें सबसे पहले एनिमल की बिहेवियर और साइकोलॉजिकल नीड क्या है, उसकी बेसिक जो रिक्वायरमेंट है उसको आपने कंप्लीट करना है। आपने सिर्फ डब्बे लगा के या पिंजरे लगा के उनको बंद नहीं करना, क्योंकि सबसे इम्पोर्टेंट एनिमल की हेल्थ है। उसको भी आपने मद्देनज़र रखते हुए फिर उससे आपने ब्रीडिंग करना है, अदरवाइज़ वो ब्रीड ही नहीं करेंगे। तो इस हवाले से मुख्तलिफ कैटेगरीज़ हमने बनाई थी। हमने दिसंबर 23 में स्टार्ट किया था ये प्रोग्राम। उसमें बहुत सारे लोगों को हमने इनवाइट किया, जो जिसमें सिटीज़न थे, ब्रीडर्स थे, बाकायदा अवेयरनेस सेशन करवाए इसी हवाले से। ठीक अभी है। आने वाले दिनों में हमारी एक वर्कशॉप भी हो रही है पैराकिड्स के हवाले से, कि सिटीज़न किस तरीके से कंज़र्वेशन में अपना पार्ट प्ले कर रहे हैं, और जो करना चाहते हैं वो भी उसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं। इसके अलावा आपका जो क्वेश्चन है कि हम कहते हैं कि किस तरीके से ये काम होता है, क्या तरीक़ाकार हैं, दिसंबर से ये फ़ीस स्टार्ट वगैरह? हुआ था। उसके बाद दिसंबर से ऑनवर्ड चलते-चलते मार्च तक हमने एक डेडलाइन दी थी कि जिसने अपने बर्ड्स रजिस्टर्ड करवाने हैं वो करवा ले। अब उसके बाद जो लोग आ रहे हैं वो डबल फ़ीस पे कर रहे हैं, ठीक है? अगर आप के पास, ये 2 कैटेगरीज़ हमने बनाई है। एक इंडिविजुअल कैटेगरी है जिसमें बर्ड फैंसियर हैं, बर्ड लवर हैं, किसी ने घर में 1 या 2 रखे हुए हैं शौकिया पर्पज़ के लिए, वो एज़ अ इंडिविजुअल रजिस्टर्ड अपने आप को करवाते हैं, जिसकी फ़ीस अभी 4000 रुपीज़ है, जिसमें आप 1 से लेके 5 परिंदे रख सकते हैं। इसके बाद कैटेगरी अगली ब्रीडर की आ जाती है, मोर दैन 5 से ऑनवर्ड 20 बर्ड्स हैं, उसके बाद 21 से लेके 40 हैं। 5 फो टू 20 की क्या फ़ी होगी? 5 से 20 की फ़ीस जो है वो अभी 20,000 है। उसके 20,000। बाद अगली कैटेगरी आ जाती है, उसमें 30,000 है। फिर वो 40 बर्ड्स तक है। 40 से लेके आप 100 बर्ड्स जो हैं वो आप रख सकते हैं। उसकी फ़ीस जो है वो 50,000 है। उसके बाद मोर देन 100 अगर आपके पास बर्ड्स हैं तो उसकी फ़ीस जो है वो 1 लाख के करीब आती है। ठीक हो गया। मेरा नेक्स्ट क्वेश्चन ये है कि बहुत से लोग जो रजिस्ट्रेशन अपने बर्ड्स की करवाना चाहते हैं, उन्होंने काफ़ी टाइम से रखे हुए हैं बर्ड्स, और वो गवर्नमेंट के साथ भी चलना चाहते हैं, और वो रजिस्ट्रेशन करवाने से डरते भी हैं कि अगर हम रजिस्ट्रेशन के लिए जाएँगे, कहीं हमारा बर्ड वाइल्ड लाइफ वाले ले ना लें हमसे, हम पे बैन ना लगा दें। तो इसके हवाले से आप क्या कहना चाहेंगे? देखें, बात ये है कि बर्ड ऑलरेडी कैप्टिविटी में मौजूद है और रजिस्टर्ड नहीं करवा रहे। वो असूली तौर पे आने वाले दिनों में जब रेड्स होंगे, जब
कॉन्फिस्केशन स्टार्ट होगी तो फिर वाइल्ड लाइफ डिपार्टमेंट अंडर लॉ जिसे कहते हैं वो तोते जब्त भी किए जा सकते हैं। जो इलीगल पोजेशन में होंगे उनको जब्त किया जा सकता है। उसके साथ साथ अगर देखा जाए कि वो नहीं करवा रहे, अभी भी हम बहुत सारे लोग हमारे पास रजिस्ट्रेशन के लिए आते हैं, रजिस्ट्रेशन फॉर्म फिल करते हैं, उसके बाद कमेटी के पास जाता है कि ये केस, क्योंकि वजह बताते हैं क्या वजह पता क्यों अभी तक आपने परिंदे रजिस्टर्ड क्यों नहीं करवाए, क्योंकि दिसंबर से लेके मार्च तक डेडलाइन थी। मार्च के बाद अभी जिसे कहते हैं अप्रैल मई गुजर गया, अभी जून चल रहा है, तो अभी तक जिन लोगों ने नहीं करवाई वो अपने केसेस फिर जमा करवाते हैं, कमेटी के पास जाते हैं, कमेटी फिर उसको डिस्कस करती है। अगर केसेस वाकई ही जेन्युइन हैं कि इन्होंने रजिस्ट्रेशन नहीं करवाई तो फिर उनके अडल्ट बर्ड्स जो हैं वो रजिस्टर्ड किए जाते हैं। उसके बाद हमारी पैराकीट्स की इंस्पेक्शन कमेटी है, वो बाकायदा जाके पैराकीट्स को इंस्पेक्ट करती हैं, उसके बाद फिर उनको रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट जो है वो इश्यूज़ होते हैं और रिंग इशू किए जाते हैं। ठीक हो गया। मेरा एक और क्वेश्चन ये है कि जो लोग ब्रीडर सबकी रजिस्ट्रेशन करवा लेते हैं आपसे, जितने भी बर्ड उन्होंने रखे हुए हैं, अब अगर उनका बर्ड ब्रीड करता है और उनके पास चिक्स आते हैं, तो उन चिक्स के भी रजिस्ट्रेशन के लिए अलग से फ़ी पे करनी होगी, अलग से आपके पास आना होगा नहीं, ऑफ़िस में? उस हवाले से अब बेसिकली हमने रजिस्टर्ड किए हैं सारे के सारे अडल्ट बर्ड्स। ठीक है। अडल्ट बर्ड्स के बाद जो जितने भी उसके नेस्टलिंग आ रहे हैं, जिन्हें आप चिक्स कह रहे हैं, वो आप को उनके रिंग्स जो हैं वो सिटीकुला ब्रीडिंग एसोसिएशन आपको रिंग्स के साथ-साथ आपको एक कार्ड जो है वो नेस्टलिंग का प्रोवाइड करेंगे। उसके ऊपर बाकायदा नंबर लिखा होगा, उसकी एक ₹100 कॉस्ट है, आपके जितने बच्चे आते जाएँगे वो ₹100 आप पे करेंगे, वो आपको ये रजिस्ट्रेशन कार्ड के साथ रिंग जो है वो प्रोवाइड कर देंगे। ठीक है, और दूसरा ये कि बर्ड को रिंग पहनाना ज़रूरी है, या हम उनके केज में लगा सकते हैं या अपने पास सेफ रख सकते हैं वो रिंग? नहीं, बेसिकली 2 किस्म के रिंग हैं। हमारे पास जो ब्रीडर्स के अभी रिंग हैं वो ओपन रिंग्स हैं, लेकिन इसमें हमारी टीम इंस्पेक्शन भी करती है। बहुत से लोगों का क्वेश्चन ये आया था, अभी ब्रीडिंग सीज़न चल रहा है, हम बर्ड को डिस्टर्ब नहीं करना चाहते, तो हमने एक रिलैक्सेशन उन्हें ये दी थी कि आप बर्ड्स को अभी रिंग ना पहनाएँ, अपने केज के साथ टाई अप कर दें। जब आप नेक्स्ट जो ब्रीडिंग सीज़न जैसे ही ख़त्म होगा तो फिर आप इनको रिंग पहना दें, और उसके बाद जो इनके नेस्टलिंग हैं उनके रिंग वो क्लोज़ रिंग होंगे, वो निकल नहीं सकते। ठीक हो गया जी, बहुत शुक्रिया आपके टाइम का। थैंक यू जी। मेरे यही सारे क्वेश्चंस थे आपसे। और दूसरा मुझे एक लास्ट बात ये बताइएगा कि लोग विज़िट करना चाहते हैं तो अपने ऑफ़िस के बारे में बता दें। यहाँ पर लोग आ सकते हैं कि नहीं, अपने रजिस्ट्रेशन वगैरह के लिए क्या-क्या होगा, फॉर्म कैसे ले सकते हैं, उसके बारे में थोड़ा-सा मेरे व्यूअर्स को बता दें। जी बिल्कुल, फॉर्म ऑलरेडी हमने अपने सोशल मीडिया प्लेटफ़ॉर्म पे अपलोड किए हुए हैं। अगर आपको कोई रजिस्ट्रेशन फॉर्म चाहिए तो वो ऑनलाइन भी अवेलेबल हैं, व्हाट्सएप पे भी आपके साथ शेयर कर दिए जाएँगे। अगर आप ऑफ़िस आना चाहते हैं तो हमारा ऑफ़िस जो है इस्लामाबाद वाइल्ड लाइफ़ मैनेजमेंट बोर्ड का मरकज़ार ज़ू में ऑफ़िस है। वहाँ पे आके आप फॉर्म ले सकते हैं। उसके बाद फॉर्म आप जब जमा करवाएँगे फिर आपका एक चालान इश्यू होगा। वो चालान आप बैंक में जमा करवाएँगे, फ़ीस जमा होने के बाद फिर आपको सर्टिफ़िकेट और रिंग्स इश्यू होंगे। ठीक हो गया। आप कोई ऑफ़िस नंबर आपके पास होगा जिससे लोग आपसे राब्ता कर सकें? हमारा ऑफ़िस नंबर तो नहीं है, मोबाइल नंबर जो आप लिख सकते हैं, उस पे आप राब्ता कर सकते हैं 0307 7494 112। इस पे आप राब्ता कर लें, आप व्हाट्सएप पे मैसेज कर लें कि आपको ये इन्फॉर्मेशन रिक्वायर्ड है, तो होपफुली कि आपको वो उसका रिस्पॉन्ड करके इन्फॉर्मेशन दे दी जाएगी। थैंक यू सो मच सर, आपके टाइम का बहुत शुक्रिया। थैंक यू। तो व्यूअर्स, ये व्लॉग था वाइल्ड लाइफ का। यहाँ पर आप लोगों को जो जो क्वेश्चंस मेरे पास आए थे और जो मेरे माइंड में थे वो मैंने सर से किए और आप लोगों को सारा कुछ बताया है। नंबर भी उनका जो है इधर टॉप पर चल रहा है। आप लोगों ने जो इन्फॉर्मेशन लेनी है आप उनसे ले सकते हैं। उम्मीद करता हूँ व्लॉग आप लोगों को समझ आया होगा, पसंद आया होगा। पसंद आया तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दें। इतनी गर्मी में जो है यहाँ पर मौजूद हूँ सिर्फ आप लोगों के लिए, तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करते हैं। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।